إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو اور عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں میں نے سورہ نجم کی 18 آیات آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی ان آیتوں میں واقعہ معراج کے بعض نشانیاں اور بعض خصوصیات کے ساتھ پیش آنے والے واقعات کا ذکر کیا ہے اور خصوصیت کے ساتھ اس وحی کو لانے والا وہ ممتاز ترین فرشتہ جسے ہم سب جبریل امین روح الامین کے نام سے جانتے ہیں ان کا ایک خصوصی تعارف کرایا گیا ہے کہ میں رب ہوں تو میری مخلوق کون ہے اس پر بھی نظر ڈال لو واقعہ معراج ہم نے کئی فضائل کے اعتبار سے کئی بار سنا ہوگا اور احترام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت کے اعتبار سے کئی مرتبہ سنا ہوگا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مسلمان اس واقعے سے بے خبر تو نہیں ہوگا لیکن یاد رکھ لیجئے یہ واقعہ معراج جیسا کہ میں نے تسلسل کے ساتھ بیان کیا تھا کہ ایک بہت بڑی تاریخ اپنے پیچھے رکھتا ہے وہ تاریخ جو آزمائشوں پر وہ تاریخ جو اذیتوں پر وہ تاریخ جو تکلیفوں پر وہ تاریخ جو تحریکات پر وہ تاریخ جو اسلامیات پر اٹھنے والی ہر جماعت پر لاگو ہونا ہے وہ ایک بہت بڑی تاریخ اپنے پیچھے رکھتا ہے پھر اس کے بعد یہ گفٹ ہے اللہ تبارک و تعالی کا کہ اس امت کو بھی اس میں سرفراز کیا گیا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سب سے اونچا مقام دیا گیا اللہ کے کروڑوں مخلوقات ہیں ہزاروں مخلوقات ہیں سمندر کے 4000 مخلوق ہیں جن کی ہر صنف کے اندر 4000 ہیں زمین کے 4000 مخلوقات ہیں جن کا ہر صنف کے اندر 4000 اقسام ہیں پتہ نہیں آپ ڈیویٹ کرتے چلے جائیں ملٹیپلیکیشن کرتے چلے جائیں کہاں پہنچ جائے یہ تعداد کروڑوں کی تعداد میں لیکن اس میں ممتاز بنایا تو انسانوں کو بنایا
फिर इनमें मुमताज बनाया तो अंबिया को बनाया, फिर इनमें मुमताज बनाया तो उलुल आजम पांच को बनाया, हजरत नूह, हजरत इब्राहिम, हजरत मूसा, हजरत ईसा, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उलुल अज़्म मिन अर-रुसुल। फिर इन पांचों में खलील बनाया तो दो को बनाया, इब्राहिम खलीलुल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर इन खलीलान में भी इंसास तरीन दर्जा दिया, कायनात का सबसे मुकद्दस तरीन वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इनसे आगे कोई नहीं। इनकी तकदीस, इनका एहतराम, इससे आगे कोई नहीं है। खिस्सा मुख्तसर, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बाद सब कुछ है। अल्लाह है, अल्लाह का दर्जा है, अल्लाह तबारक व तआला की अजमत है, अल्लाह तबारक व तआला की किबरियाई है। इलाहियत में दाखिल नहीं है, लेकिन इंसानों मखलूकात में सबसे ऊंचा मर्तबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला, और ये गिफ्ट देने का ऐलान है वाकिये मेराज। ये गोया के दरबार आसमानी सजाया गया, जैसा कि किसी मिनिस्टर को बुलाते हैं तो स्टेज सजाते हैं ना, है लाइटें लग जाती हैं, दूर दूर तक रोशनियां की जाती हैं। कोई मिनिस्टर दिन में नहीं आता है, दिन में आएगा तो चलता नहीं है, रोशनी अंधेरा नहीं होगा, फिर लाइटिंग नहीं होगी। आप देखेंगे इनके फंक्शन रात में होते, क्यों? वो सजाना है ना। मेराज भी रात ही को हुई, दिन को नहीं हुई, मेराज भी रात ही को हुई। जहां नीचे गलियां तुम सजाते हो किसी मिनिस्टर को बुलाने के लिए, मैं अपने महबूब को बुलाऊं, मोहम्मद रसूलुल्लाह को बुलाऊं तो आसमान सजा दो, सातों आसमान मुजयन किए गए, फिर बुलाया गया कि आओ। अलग अलग निशानियां भी देखो, हमारे मखसूस अंबिया कराम से भी मुलाकात करो, मेरे से भी बात करो, और वो बुलंद मुकाम भी अपने तौर पे मैं बुला के तुम्हें दे रहा हूं, जो सातों आसमानों के फरिश्तों को भी ऐलान के तौर पे हो जाए कि कौन आया है। आपको मालूम होना चाहिए कि फरिश्तों को भी पता नहीं होता है कि दुनिया में क्या होता है, न पहले आसमान वाले फरिश्ते को मालूम होता है कि दूसरे में क्या हो रहा है, न दूसरे को पता होता है कि तीसरे में क्या हो रहा है, न आखिरी आसमान वाले फरिश्ते को पता होता है कि जमीन में क्या हो रहा है। हर एक को उसका इल्म दिया गया है, बस उतना ही मालूम है, उसको सब कुछ मालूम नहीं है। कोई फरिश्ता भी गैब नहीं जानता, जितना जो हुक्म दिया जाता है वही होता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बुलवाया तो सिस्टम क्या रखा, दरवाजे खुलते चले जाए तुम ऊपर आते चले जाओ, नहीं, हर आसमान के फरिश्तों को मालूम हो जाए कि कौन आ रहा है, मेरे सबसे मुकद्दस तरीन, महबूब तरीन और मुमताज तरीन मखलूकात में हस्ती आ रही है। इसीलिए फरमाया कि हर जगह दरवाजा खटखटाया गया, पूछा गया कौन, फिर जवाब दिया गया ये है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया बुलवाया गया है, हां बाकायदा रुका है, कार्ड है, इजाजतनामा है, जैसा कि बड़े बड़े दरबारों में शादियों में दाखिल होते हैं तो वहां कार्ड पूछा था, कार्ड पहुंचे थे, फिर अंदर जाओ, नहीं तो नहीं, तुम बड़े मुअज्जज़ होगे, लेकिन कार्ड के साथ अंदर जाना है। फरमाया कि वहां पर भी बुलवाया गया है, खुद आ गए, नहीं बुलवाया गया है। तो मालूम हो गया एक तो दावतनामे पे आए हैं, दूसरा मालूम हो गया आने वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो कहा गया कि दरवाजा खोलो, अब पूरे आसमान वाले उस आसमान के फरिश्तों को मालूम हो गया कि आने वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब कहो वेलकम, कहो मरहबा, कहो आओ आओ, सब खुशियां मनाओ, सब मिलके मानो। ये मेराज एक बुलंदी है, देखिए अराजा का मतलब है छड़ना, उसी से मेराज निकला है, उसी से मआरिज भी है, एक सूरत का नाम तअरुजुल मलाइकतु वर्रूह फी यौमिन, चढ़ते हैं मलाइका ऊपर, अराजा या अरुजु अराजा मेराज सब क्या है, चढ़ने के मानिंद, सीढ़ियों के मानिंद, सीढ़ी जिससे चढ़ के ऊपर जाया जाता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ऊपर बुलवाया गया तो उस सफर का नाम मेराज हुआ, और हरम से
हरम से, काबतुल्लाह से बैतुल मकदिस तक जाने का सफर इसरा हुआ। दो सफर को मिला के हम समझते हैं एक मेराज, लेकिन मेराज दो अलग अलग सफर हैं उस रात में जो हुए। एक हरम से बैतुल मकदिस जाया गया और वहां पर अल्लाह के रसूल ने तमाम अंबिया को मिला के इमाम बने, सब पीछे खड़े हुए। इब्राहिम जैसे शख्सियत भी पीछे खड़ी हुई है, आदम जैसे बाप भी पीछे खड़े हुए हैं, नूह जैसे सबसे बुलंद तरीन पहले रसूल जमीन के वो भी पीछे खड़े हुए हैं, आखिरी में आने वाले उन सब की औलाद बेटे शुमार होने वाले नौजवान नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे खड़े हुए, वो इमाम बने, सब मुक्तदी बने। गोया के साबित कर दिया गया जमीन वालों पर जहां भी ऊंचा अल्लाह के रसूल से कोई नहीं। फिर ऊपर गए जिनकी सरदारी चलती थी, जिब्रील अमीन रूहुल अमीन मुकद्दस तरीन फरिश्ता, जिसका एक पर बस्तियों को उलट पलट दे, जिसकी एक चीख बस्तियों को सुला के रख दे। इन कानत इल्ला सैहतन वाहिदा, एक चीख मारी है बस, फइज़ा हुम खामिदून, ये मिट के रह गए बस्तियां के बस्तियां, हार्ट अटैक वहीं चले गए सब के सब। आदम समूद को तो यही अजाब आया था, लूत की कौम को वही फरिश्ता है जो बस्ती नीचे से खोद के अपने पर से निकाल लिया। फलम्मा जाअ अमरुना जअलना आलियहा साफिलहा व अमतरना अलैहिम हिजारतन मिन सिज्जीलिन मनदूद मुसव्वमतन इंद रब्बिक व मा हिया मिन अज़्ज़ालिमीन बिबईद। बदबख्तों के अंदर ऐसी बुरी फहाशी थी कि अल्लाह ने ऐसा अज़ाब किसी और को नहीं दिया। जिब्राइल को हुक्म दिया कि अपने पर के नोक से बस्ती को उठाओ ऊपर, जिस तरह आप उल्टानी से तवा वगैरह चीला वगैरह पलटते हैं बेआईनी, उसी तरह पर की नोक से उन्होंने बस्ती को उठाया, सीधे मलाए आला की तरफ ले गए। रिवायतों में आता है कि उस बस्ती वालों ने उस बस्ती के कुत्तों के भौंकने की आवाज को मलाए आला के फरिश्तों ने सुना, उतना ऊपर ले गए, जानना आलिया साफिलहा, फिर उल्टा के बस्ती को वहीं से नीचे फेंका। इतना बड़ा अजाब होने के बाद फिर पत्थरों की बारिश हुई जो जहन्नम के पत्थर थे, और वो भी निशान लगा हुआ था, फलां के ऊपर ये लगना, फलां के ऊपर वो लगना, फलां के ऊपर वो लगना। बेआईनी वही फिट बैठा, क्यों? बदबख्त थे, सबसे ज्यादा बदबख्त तरीन थे। इससे पहले ये बीमारी, इससे पहले ये बुराई किसी ने नहीं की थी। होमोसेक्सुअलिटी, यही हुआ आज यूरोप में तो खुली छूट है, इंडिया में भी दे दिया गया, हम देखते रह गए। हमारे बच्चे बर्बाद हो रहे हैं, हमारे नौजवान बर्बाद हो रहे हैं, एहसास भी नहीं है कितना गुस्सा दे रहा है। ऐसा अजाब किसी और कौम को नहीं आया, यह लूत की कौम। तो ये एक पर की नोक से बस्तियों को उल्टा देने वाला फरिश्ता, एक आवाज में बस्तियों को सुला देने वाला फरिश्ता, एक बहुत बड़े पहाड़ का मानिंद, जसावत के एतबार से, परों के एतबार से 600 पर, एक तरफ 300 दूसरी तरफ 300। जब सबसे पहले उफक पे देखा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि किनारे पे था, वहुवा बिल उफ़क़िल मुबीन, वो किनारे पे कैसे था किनारे पे, ये मशरिक है वो मगरिब है, मशरिक को देखो तो जिब्राइल नजर आ रहा है, मगरिब को देखो तो जिब्राइल नजर आ रहा है, जिब्राइल ही जिब्राइल छाया हुआ है पूरे आसमान। एक तरफ 300 पर है और एक पर की तादाद और फासिला कोई हद नहीं है, दूसरे तरफ 300 पर है, पूरा आसमान जिब्राइल से छा चुका है, और ये जिब्राइल यूं उफक को पकड़े ऐसे खड़े हुए हैं। अल्लाह के रसूल डर के माने यूं पलट के जाते हैं दूर, तो वह मंजर गायब हो जाता है, फिर पलट के यूं आके देखते हैं तो वह मंजर बाकी रहता है। जिब्राइल पुकार रहे हैं कि अल्लाह के रसूल डरिए नहीं, मैं जिब्राइल हूं, मैं जिब्राइल हूं, मैं जिब्राइल। ये वही के इब्तदाई तौर पर हजरत जिब्राइल को असली हालत में अल्लाह के रसूल ने देखा था। तो ये इतना बड़ा ताकतवर फरिश्ता, ये भी तुमसे आगे नहीं, ये बतलाना था दूसरा मुकाम। अब आसमानों की सैर की, तो एक मौका वहां पर भी यूं ही आया कि अब जिब्राइल भी साथ नहीं। सिदरतुल मुंतहा तक हर कोई पहुंचता है, लेकिन तुमसे कुछ और भी वही होगी, बातें होगी। यहां मुकाम बता दिया गया कि आसमानों का जो सरदार है उससे भी बुलंद तरीन हस्ती तुम हो, जमीनों की सरदारी भी आपको दे दी गई।
ये सबसे बड़ा गिफ्ट है। मैंने पूरा नक्शा नहीं खींचा है, इंशाल्लाह वो अगले मजलिस में आएगा। मैं सिर्फ एक खास आपका जहन तैयार कर रहा हूं ताकि तमहीरी तौर पर बात को समझ जाए। तो ये एक बहुत बड़ा गिफ्ट है जो उम्मत को और उम्मत के इस नबी को दिया गया। नबी को देने से खुद उम्मत को भी मुंतकल हो गया, लेकिन उम्मत को भी खुसूसी तौर पे दिया गया। वो क्या दे दिया गया कि एक चीज ऐसी है जो किसी को अता नहीं हुई। वो क्या है? आज वादा करता हूं तुमसे, खुसूसियत से बात हुई बाद में, बराह रास अल्लाह और अल्लाह के रसूल से बात हुई। तो उस वक्त बता दिया गया कि देखो एक चीज है, वो क्या है? तुम नेकी का इरादा कर लो। अब ये गिफ्ट हमारे लिए खास, हमारे लिए, गौर से सुन लीजिए, ये इम्तियाज किसी और को नहीं मिला, किसी और उम्मत को नहीं मिला। फरमाया कि तुम नेकी का इरादा कर लो, एक नेकी फौरन लिख दी जाएगी। सिर्फ इरादा, कुछ भी नहीं किया, एक हरकत नहीं की, बैठे बिठाए, यही अब बैठे हुए हैं ना, बैठे हुए हजरत नियत कर लें कि रात तहज्जुद खाह दो रकात ही पढ़ूंगा अगर उठूंगा। क्या है करने का? नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है, मैं उठ के पढ़ो नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि नीयत, खालिस नीयत कर, अगर उठूंगा तो कम से कम दो रकात थी पढ़ूंगा तहज्जुद, बैठे बिठाए यही बैठे। अल्लाह की कसम मुखलिस अगर नीयत में हो तो यही इसी वक्त लिख दिया गया है कि दो रकात आपने पढ़ी है, दो रकात का सवाब आपको मिलेगा जरूर भी जरूर, कहा उठे ना उठे, पढ़े ना पढ़े, कोई मसला, उठूंगा तो पढ़ूंगा, नीयत सिर्फ सवाब हो गए। अगर वो लोग बिलफर्ज उठ ही गए, पढ़ भी लिया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने खुसूसी तौर पर जब बातचीत हुई अल्लाह के रसूल से फरमाया कि ऐ नबी ये खुसूसियत तेरी उम्मत की है कि हम उसको 10 गुना करते हैं। दो रकात पढ़ोगे 10 गुना सवाब लिख दिया जाएगा, 10 दो 20 रकात को। इसलिए तरावी 20 नहीं पढ़ना, 2 रकात पढ़ के चले जाना ये मतलब नहीं है। हाँ ये भी समझ लीजिए, हम शॉर्टकट में हमेशा सोचते हैं, माइनस करते हैं, प्लस नहीं करते कभी, ऐसी बात नहीं है। सवाब के एतबार से, सवाब के एतबार से बतलाया गया है कि वो 2 नहीं 10 हो जाए। अच्छा एक बंदा बुराई करता है, बुराई का इरादा करता है, तो फरमाया गया कि देखो इरादे पे कुछ ना लिखूंगा। नेकी का इरादा करता है तो फौरन 1 नेकी, करता है तो 10 नेकी। बुराई का इरादा करता है तो कुछ नहीं लिखूंगा, सोचते रहे सोचते रहे, कोई मसला नहीं। इसलिए यही सोचते रहना ये भी गलत है, पिक्चर जाऊंगा पिक्चर जाऊंगा, आ जाएंगे जाएंगे, क्या भी नहीं सोचे तो क्या भी नहीं जी, ये नहीं है मतलब, सोचते रहो यही। ऐसे इरादा गुजर गया दिल पर से, जाना है मुझे, वक्त मिले तो चले जाऊंगा पिक्चर देख, नऊज़ बिल्ला, किसी का इरादा नहीं होना चाहिए। मिसाल के तौर पर आप नहीं गए, एक बुराई एक बदी नहीं लिखी जाए, वलो बिलफर्ज अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे चले गए, तो अल्लाह के रसूल से फरमाया गया तेरी उम्मत की 1 ही बुराई लिखूंगा, 1 को 10 नहीं लिखूंगा। नेकी का ये तराजू, बदी का ये तराजू, मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा वमन जाअ बिस्सय्यिअह फला युजज़ा इल्ला मिस्लहा। 1 नेकी लेके आओ मेरे दरबार में, मैं 10 गुना करूंगा, 1 बुराई लेके आओ तो 1 ही दूंगा। ये खसूसियत उम्मत मुस्लिमा को गिफ्ट दी गई। दूसरा गिफ्ट फरमाया कि देखो एक दूसरी बात भी, तेरी उम्मत का कोई मुवहिद मुखलिस कभी जहन्नम में दायम ही नहीं जाएगा, हम निकाल लेंगे उसको। 1,00,000 गुनहगार सही, 1,00,000 मरतबा चोरी की हो मसला नहीं, 1,00,000 मरतबा जिना किया हो मसला नहीं, 1,00,000 मरतबा गुनाह किया हो मसला नहीं, शिर्क नहीं है, मेरे साथ किसी को नहीं चेहराया शरीक, किसी और से नहीं मांगा, ये पेशानी किसी और के आगे नहीं झुकी, ये हाथ किसी और के आगे नहीं बांध के खड़े हुए, ये सजदा किसी को नहीं किया, ये रुकू किसी को नहीं किया, ये कौमा किसी को नहीं किया, कियाम किसी के लिए नहीं किया, नजरो नियाज किसी के लिए नहीं किया, दुआ बुलाना किसी के लिए नहीं किया,
किसी से बेखौफ ऐसा डर जो अल्लाह तबारक व तआला से होता है वैसा डर किसी से नहीं किया गायबाना तौर पर। याद रख लो कि अल्लाह एक दूसरा गिफ्ट हमें दिया है कि वो दायमी हमेशा हमेशा जहन्नम हरगिज़ नहीं जाएगा, एक ना एक दिन हम उसे जन्नत भेजेंगे, ये मेरा तुझसे वादा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा लिया। तो याद रख लीजिए ये गिफ्ट हमारा हुआ और हमारे लिए मनसब मुकर्रर किया गया। क्या मनसब? देखिए तमाम नबियों पर जन्नत हराम, इलफ को सुन लीजिए, यही बातचीत वहां हुई थी, मैं अभी तशरीहात में आऊंगा अल्लाह ने क्या वही की, वहां पर बातें और खुल जाएंगी जब मुफस्सल पूरा वाकया जिक्र करूंगा। सिर्फ अब एक खास नहज के तौर पर अपने जहन को तैयार रखें। कहा कि तमाम नबियों पर जन्नत हराम है, ऐ अल्लाह के रसूल जब तक आप दाखिल ना हो जाए। तमाम अंबिया पर जन्नत हराम है जब तक के आप दाखिल ना हो जाए। तमाम उम्मतों पर जन्नत हराम है जब तक के आपकी उम्मत अंदर दाखिल ना हो जाए। उम्मत मुहम्मदिया हम क्या है? तमाम उम्मतों पर जन्नत हराम है जब तक के उम्मत मुहम्मदिया अंदर दाखिल ना हो जाए। तीसरा बताया गया कि उस वक्त के हशर के मैदान में पूरी बनी आदम तड़प रही होगी प्यास से, तेरी उम्मत के लिए हौज़े कौसर अभी हमने तैयार करके रखा है मोतियों और जन्नती हीरे जवाहरात से, उसका साहिल पुर है। साहिल का जो मुढ़ेर है, हाउस का मुढ़ेर होता है ना जिस पे बैठ के वजू करते हैं, जो दीवार होती है, अल्लाह के रसूल कहते हैं मैंने देखा कि वो पूरी दीवार मोती जुमरुद याकूत से भरी हुई, दीवार नजर नहीं आती, सिर्फ मोतियां और जुमरुद याकूत जिसको हमने सुना है, हमने भी नहीं देखा है, यहां तो सोना ही देखने में नहीं मिलता, हीरे जवाहरात क्या देखेंगे, हम तो उस दुनिया में पहुंच चुके। तो इससे अल्लाह के रसूल ने कहा कि मैंने देखा पूरा हौज उससे ढका हुआ है और प्याले समंदर के मानिंद हैं, प्याले सितारों के मानिंद हैं उस साहिल पर, और वो प्याले भर भर के मैं अपने हाथ से अपने उम्मतियों को दूंगा, एक मर्तबा पीने के बाद खा 50,000 साल का फासिला जन्नत में दाखिल होने तक क्यों ना हो जाए, प्यास नहीं लगेगी उसको, फिर वो इत्मीनान से होगा, जन्नत दाखिल होने तक प्यास नहीं। अब वहां जाओ तो वहां के रूह अफ़ज़ा जो भी हैं आप पीते रहो, कोई मसला नहीं, वहां के तुम्हारे लिए शरबतें ही शराबें ही शराबें हैं, काफूर की मिली हुई शराब है, अलग से शराब है, अक्सामात की शराब है, तो ये अलग सिस्टम है। तो ये पूरी फजीलत हमारी और अल्लाह के रसूल का एक गिफ्ट, अल्लाह के रसूल का ये मुकाम अब हमें क्या बतलाता है, जिसके लिए मैंने तमहीदन इतनी गुफ्तगू की। पहली चीज एक समझ लीजिए, इसके पीछे एक लंबी आजमाइश तारीख साज दौर है जिसमें आपको कुर्बानियां देनी है, फिर यह गिफ्ट मिला। एक नंबर दो, इस वाकिये को कुरान में और अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह इसरा और सूरह नजम के इन आयतों में दो मरतबा जिक्र करने से बात बनी अकीदे की। मेराज एक वाकिया नहीं है, मेराज एक अकीदा है, इसीलिए उलमाए सलफ ने कईयों ने मेराज को तौहीद के अंदर दाखिल किया है। क्या है अकीदा? अकीदा क्या है अच्छी तरह समझ लीजिए, बहुत अहम उसूल आपको दे रहा हूं, अगर आप उसको पल्ले बांध लें और दिल की इस बात के साथ समझ जाएं फिर कभी गुमराही नहीं होगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। क्या है अकीदा? अकीदा है मेराज। तुम अकल से नहीं समझ सकते, अकल से नहीं समझ सकते, अकलें जवाब दी जाएंगी, कहां एक रात का एक पहर, कहां यहां से लेकर बैतुल मकदिस तक का फासिला, हरमैन से 15 दिन का फासिला, फिर वहां से आसमान 500 साल का फासिला, एक आसमान की गहराई 500 साल, फिर एक आसमान से दूसरे आसमान तक का फासिला 500 साल, जमीन से आसमान तक का फासिला 500 साल, फिर वहां से दूसरे आसमान तक का फासिला 500 साल, फिर एक मोटाई से दूसरे मोटाई तक का आसमान का फासिला 500 साल, फिर
तीसरे आसमान का फासला 500 साल, कितने 500 साल लग जाएंगे जब सातों आसमान पर पहुंचना है, फिर इसके बाद और कई चीजें देखना है, ना जन्नत कायम हुई ना जहन्नम कायम हुई, ना अजाब कायम हुआ ना सजा कायम हुई, ना अल्लाह तबारक व तआला का इनाम शुरू हुआ, लेकिन ये रसूल सब कुछ देख रहा है, जहन्नमियों को भी देख रहा है, जन्नतियों को भी देख रहा है, वहां के अजाबात हो रहे हैं, वहां इनामात हो रहे हैं, क्या समझ आ रही है तुम्हारी अकल के अंदर? वमा ओती तुम मिनल इल्म इल्ला कलीला, तुम्हें तो इल्म दिया ही नहीं गया, इतना दिया गया इतना कलील, तुम मेरे क्या है निशानियां नहीं समझ सकते, मेरी सल्तनत नहीं समझ सकते, क्या अकल में कुछ आ रहा है? एक रात के पहर में सब कुछ पूरा सफर हो गया, वापस भी आ गए, कहां से हुआ कैसे हुआ, इतने 500 साल का फासला एक पहर में तय कैसे कर लिया, फिर जन्नत जहन्नम के मनाजिर कहां से देख लिए, ना अभी ना जन्नत कायम है ना जहन्नम। बताया गया है कि अकल ना लड़ाओ, अकीदा समझो, अकीदा समझो, दीन के कबूल करने में तुम अकल जितनी चाहे लड़ाओ, अकली दलायल पूछो, अल्लाह झिंझोड़ता है, अफला ताकिलून, अकल नहीं रखते, अफला तुबसिरून, देखते नहीं, फअन्ना तुसहरून, कहां सिहर किए जाते हो, फअन्ना तुफकून, कहां पलटाए जाते हो, अफला ताकिलून, अफला तदब्बरून, अफला ततफक्करून, अरे गौर क्यों नहीं करते, तदब्बर क्यों नहीं करते, फिक्र क्यों नहीं करते, जरा अकल से काम नहीं लेते, ये तमाम चीजें किसे, इस्लाम कबूल करने में, इस्लाम को समझने में, इस्लाम की इताअत में आने में, गौर करो, अकल से सोचो, कई खुदा हो सकते हैं, एक हो सकता है, एक होना सही है या ज्यादा होना सही है, अरबाब मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार, क्या बहुत से अरबाब बेहतर है, नहीं, एक वाहिदुल कहार ही हमारे लिए सही है। कितना अकल लड़ा सकते हो, लड़ाओ इस्लाम कबूल करने के लिए, इस्लाम को समझने के लिए, लेकिन जब इस्लाम के अंदर आ जाओगे तो तुम्हारी अकल बंद रखो, क्यों, तुम अकल लड़ा के आए हो, बिला समझे बूझे नहीं आ गए हो, बिला शऊर के नहीं आ गए हो, अकल अकीदे को समझने में लड़ाओ कितनी चाहे, और अल्लाह को जब अल्लाह मान लिया, रसूलुल्लाह को रसूलुल्लाह मान लिया, अल्लाह को ना हमने देखा, रसूल की वही को ना हमने देखा, ना सहाबा ने देखा, सहाबा ने रसूल को देखे, वही को तो नहीं देखे, जिब्राइल को तो नहीं देखे, हाँ कभी कभार देखे लेकिन इंसानी शक्ल में देखे, लेकिन उस सिस्टम को नहीं देखे जिस सिस्टम से अल्लाह जिब्राइल के जरिए अल्लाह के रसूल से मुखातब होता था, वो भी उनके लिए गैब ही था, हमारे लिए भी गैब है। जब तुम गैब पर होते हुए अल्लाह को अल्लाह मान लिया, रसूल को रसूल मान लिया, वही को वही मान लिया, कलामुल्लाह को कलामुल्लाह मान लिया, रसूल के बारे में यह अकीदा बना लिया कि वो झूठ नहीं बोलता, और कुरान के बारे में यह अकीदा बना लिया कि इसके अंदर कोई बेमानी बात नहीं है, कोई जुल्म नहीं है, कोई झूठ नहीं है, इसके कलिमात तब्दील नहीं होते, तो मुसलमानों अब एक दूसरा अकीदा तुम्हें जिया जा रहा है, वो क्या अकीदा है, अब अकल को बंद रखो, रसूल जो कहता है तुम्हारी अकल में आए या ना आए तुम करते जाओ, ये इस्लाम है। रसूल कहे कि रात रात सातों आसमानों की सफर, हां अल्लाह के रसूल हम मानते हैं। रसूल कहे कि जन्नत देखा, हाँ अल्लाह के रसूल हम मानते हैं। रसूल कहे कि जहन्नम देखा, हाँ अल्लाह के रसूल हम मानते हैं। रसूल मुसल्ले पे खड़े होके कहे कि नमाज में जन्नत का गोशा सामने था, मैं चाहता तो तोड़ लेता और वो अंगूर उठा के तुम्हें देता, कियामत तक खाते रहते। सहाबा ने कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल हम मानते हैं, हाँ अल्लाह के रसूल हम मानते हैं। नमाज के मुसल्ले मस्जिद नबी में खड़े होकर अल्लाह के रसूल ने कहा कि जहन्नम मेरे पास आई, मैं इस वजह से पीछे हट गया फिर दूर हो गई, तो कहते हैं कि हां अल्लाह के रसूल हम मानते हैं, हम मानते हैं। हमें समझ नहीं आती, लेकिन हमारा है ही मसला क्या है, हम आपको मानना है, हम आपकी इताअत में, हम आपकी फरमाबरदारी है। ये है दो तरीके अलग अलग, अकल लड़ाओ कबूल करने में, कबूल करने के बाद इताअत करो, वहां अकल न लड़ाओ। हमने इसका बिल्कुल उलट तरीका अख्तियार कर लिया। हम क्या करते हैं, अकल इसमें तो लड़ाते नहीं है, अकली दावत गैर मुस्लिमों को दे के तो नहीं मुखातब करते कि देखो जी इस्लाम कैसा मजहब है, कितना सच्चा है, कितना पाक दामन है, कितना नफीस है, कितना प्यारा है, कितना जिंदगी गुजारने के बेहतरीन उसूल देता है, इस पर तो बात नहीं करते। गैर मुस्लिमों तो अहकामात पे बात करते हैं,
वो कहता है कि क्यों चार शादियां? वो कहते हैं नहीं नहीं, हमें कोई चार शादियां करने वाला नहीं है, कोई साधना आदर करता है, वो एक अलग एक्सप्रेशन। क्यों तुम मजबूर हो गए, आजीज हो गए, जनके की चोट पे कहो कि हाँ अल्लाह ने इजाजत दी है। बिल्कुल सही बात है। हाँ, औरतों को पर्दा तरक्की से रोक देता है कोई गैर, हम बिल्कुल मजबूर होकर यूं देखने लगते हैं कि उसने हमें मजबूर कर दिया, हम मुजरिम हैं। कहने लगते हैं कि नहीं नहीं, कोई तरक्की की रुकावट नहीं है, फलां नहीं है, हम तो क्या है, चेहरे का भी खुला हुआ पर्दा है हमारे पास, वो भी जा सकती है, ये भी बन सकती है, हेयर स्टाइल भी कर सकती है, काम भी कर सकती है, फलां। फौरन मुजरिम खुद हम बन जाते हैं। क्यों? डंके की चोट पे कहें कि हाँ जी पर्दा है, तरक्की की रुकावट हो जाए तो हो जाए, कोई मसला नहीं है, मेरे रब का हुक्म है। अरे मेरा रब का हुक्म है तो खलील ने अपने बेटे पे छुरी रख दी, कौन सी अकल मानती है भाई, बताइए ना सही, कौन सी अकल मानती है जज्बात में आके आप अपने बेटे के गले पे छुरी रख दे, है ना? वहां अकल नहीं चलती, वहां इताअत चलती है, अहकामात में इताअत चलती है, अकल नहीं चलती। हमने तो अकल उनके लिए दे दिया और अहकामात की तशरीह करने बैठ गए कि हर सवाल का जवाब हमारे पास है, आओ पूछो। ये गलत ट्रेंड गैर मुस्लिमों को दिया तो आज हद दरा से हमारे ऊपर एतराजात होते, ये हम ही ने दरवाजा खोला। एक दूसरा मसला, हम मुसलमानों का यूं हुआ कि हम अहकामात में अकली तौर पे समझने लग गए। कुरान उठाओ, बात तो डिक्लेयर करते हैं बाकायदा, देखो भाई इस्लाम में कोई अकल से टकराने वाली बात नहीं है, इस वजह से जो भी अकल से टकराएगी हम हुक्म को हटा के रख देंगे। अरे तुम्हारी इतनी बड़ी अकल हो गई कि तुम अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात की हिकमत समझने लगो? बाज हिकमतें हैं जहां अल्लाह के रसूल ने खुद बदला दिया, जहां नहीं है वहां तुम कुछ नहीं कर सकते। बकरा ईद के एक ही दिन में करोड़ों मुसलमान कुर्बानी देते हैं। कोई पूछे कि भाई कम से कम एक एक महीने में अलग अलग दोना सब फकीरों के लिए इस्तेमाल होगा, एक ही दिन देके कितना गोश्त चढ़ाते हो तुम? क्या जवाब है हमारे पास? अकल से जरा मुझे इसके लिए हल बता के दिखाइए, मुझे बता नहीं सकते। वो एक दिन में करना ही फजीलत है, खा पूरा गोश्त सड़ के जाए कोई मसला, कोई मसला नहीं। वहां तो इताअत है, मोहब्बत है, ईमान है, वहां तुम्हारी अकल नहीं है। तो बहुत से अहले कुरान बदबख्त मुसलमानों ने जो अपने आप को अहले कुरान कहा, उन्होंने इन अहकामात को अकल से टैली करना शुरू कर दिया और इनकार कर बैठे, कुर्बानी का इनकार कर बैठे, हज का इनकार कर बैठे, कितनी चीजों का इनका, मेराज का इनकार कर बैठे। आज भी जदीद किस्म के बहुत से हैं जो इनको अलिफ्बा पढ़ने नहीं आता है, अल्लाह की कसम याद रख लीजिए। बहुत से कुरान ऐसे हैं जिनको वाकियतन अरबी जुबान में अलिफ्बा या तक नहीं पढ़ना आएगा, सही लहजे के अंदर कुरान का ट्रांसलेशन खोल के बैठ जाते हैं, कहते हैं कि फला हुक्म अकल से टकराता है, फला हदीस में इमाम वाला बिल्कुल जहन्नम सांस लेती है और जहन्नम की सांस की वजह से गर्मी है, जहन्नम की सांस की वजह से ठंडिक है, एक ली तो ठंडिक है, एक दी तो गर्मी है, अल्लाह के रसूल की हदीस बुखारी के अंदर है। बदबख्त कहता है कि भाई ये तो बात समझ नहीं आती, वहां वो सांस ले यहां गर्मी कैसे आ जाए और वो साल साल रिपीटेशन कैसे हो? साइंस तो कहती है ये मौसम की तब्दीली कुछ और वजह से होती है, हमारी समझ में नहीं आता, हम कैसे इस्लाम कबूल करें, हम कैसे इन बातों को माने? ये सब क्या है? मुहद्दिसीन की रिवायात हैं, दकियानुसियत है, पुराने वाकियात हैं, इनको सब उठा के हमको एक नया दीन पेश करना है। याद रख लीजिए ये अकीदा है जो मेराज में दिया जा रहा है। वक्त नहीं है इस पर अभी तफसील, लेकिन है तसलसल, याद रख लीजिए। जो हजरात तसलसल से एक मरतबा सुन लेंगे अल्लाह के फजल करम तो इस तरह के मकर फेब की बातों में नहीं आएंगे। तो एक है अकल से सोचना समझना, क्या है इस्लाम को अंदर दाखिल होने के लिए समझने के लिए कितना पाक मजहब है, कितना बेहतरीन है, कितना आइडियल है तुम्हारे जिंदगी के लिए, कितना विकार है। दूसरा है मामला जहां अकल नहीं चलेगी, हाँ यह अकीदा होगा कि अल्लाह हमारे लिए बुरा नहीं चाहेगा, यह अकीदा होगा, लेकिन तुम्हारी अकल में ना समझने वाली बात को तुम ये नहीं कहोगे कि यह हम नहीं मानते। क्यों? ये वाकिया मेराज तुम्हें पुकार पुकार के कहता है कि इसका कोई एक वाकिया भी तुम्हारी समझ में आने वाला नहीं। एक रात के सिर्फ एक हिस्से में सातों आसमानों को उबूर करके जाए और उसी रात के उसी हिस्से में वापस पलट के बैतुल मक़दिस से फिर काबतुल्लाह पहुंच जाए, कहां की अकल आती? तो अकल इस्लाम को कबूल करने में, इस्लाम को समझने में, इस्लाम की हक्कानियत को साबित करने में। एक मरतबा इस्लाम के अंदर आ गए वहां अकल ने इताअत, अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल, قل اطيعوا الله والرسول يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم
या अय्युहल लजीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व ला तुबतिलू अअमालकुम। मुसलमानों को अकल नहीं कहा गया, कहा इताअत करो, इताअत करो, इताअत करो, इताअत करो। मन युसिउ रसूल फकत अताअल्लाह, जो रसूल की इताअत करता है अल्लाह की इताअत है। इताअत, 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 ये है मेराज का पैगाम कि अकीदा बनाओ। क्या अकीदा? मेरा रसूल कुछ भी कहे अंधा अंधा एतमाद रखूंगा। बात सिर्फ यह होगी कि बात सही पहुंची है या नहीं, क्योंकि अब हमारे दरमियान फासला है, सहाबा से लेकर अब तक का फासला है, इसमें तहकीक करेंगे बात हम तक सही पहुंची है या नहीं। यह साबित हो जाए कि हदीस सही है, बात सही पहुंची है, वो बात तुम्हारी अकल में आए या ना आए, झट कहेंगे कि हम मानते हैं। आमन्ना भी कुल मिन इंद रब्बिना, हम ईमान लाते हैं जो कुछ अपने रसूल के जरिए हम पाते हैं। ये है वो बात जिसको समझाने के लिए मैंने बात शुरू की थी। इंशाल्लाह अब तसलसल के साथ आपके सामने वहां के वाकियात, और अगले जुमा में खासकर पूरा मेराज का वाकिया अहादीस की किताबों से, क्योंकि इशारात ही हैं कुरान में, तफसीलात तो हदीस में मिलती है। यही बदबख्ती है बहुत से मुसलमानों की आज जो जदीद तबका से मुतासिर हैं, इन्होंने क्या कर दिया कि कुरान और हदीस को एक तो काटना शुरू कर दिया और दूसरी बात यह समझानी शुरू कर दी कि इस्लाम अकल का मजहब है, फलां का मजहब है, देखो ऐसा करो, जो चीज नहीं आती है तुम उठा के रख दो। ये शैतानी बात है, शैतानी वसवसा है। 100% अकल का मजहब है, लेकिन हर बात इस्लाम की तुम्हारी अकल में समझ में आना यह नामुमकिन चीज है, याद रख लीजिए। अल्लाह ताला हमें समझ दे, तौफीक दे, सही तौर पर इस्लाम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अदा वबिल्लाहि तौफीक सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद। अस्अलुल्लाह ली वलकुम वलिसाइल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन फस्तग़फिरुहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।